दोस्तों, क्या आप ये जानते हैं कि हमारा जो कीबोर्ड है वो अल्फ़ाबेटिकली क्यों नहीं सजाया हुआ है ABCD करके? क्योंकि पहले के ज़माने पर जब टाइपराइटर हुआ करता था, जब टाइपराइटर निकला था, तभी वो एक राइटिंग ऑर्डर पर था ABCD करके। तो फिर लोगों ने क्या किया, वो ज़्यादा देर तक टाइपिंग करते थे और बहुत आसानी से करते थे, क्योंकि वो उन्हें पता था कि ए के बाद बी आता है, सी के बाद डी आता है। तो ये पर क्या हुआ, वो टाइपराइटर बहुत जल्दी ख़राब हो जाता था। तो टाइपराइटर वालों ने क्या किया, उसी अल्फ़ाबेट को इस न्यूमेरिकली सजा दिया ताकि हमारी टाइपिंग स्पीड कम हो सके, हमें ज़्यादा आसानी हो सके, ये बात के लिए नहीं। क्या ये आपको पता थी?